हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आरसूस पीटीएस बिल्डर एंड कंस्ट्रक्शन। आज हम आपको ले लाए हैं ये मकान जो कंस्ट्रक्शन साइट चल रही है। इसमें हम आपको ये दिखाना चाहते हैं कि जो है कंस्ट्रक्शन का जो काम हुआ है वो आप देख सकें, और अगर आपको मकान बनवाना हो तो आप हमसे संपर्क कर सकें। इस मकान में जो भी टाइल्स हैं या जो भी एलिवेशन डिज़ाइन किया गया है या जो भी डिज़ाइन किया गया है वो सब आरसूस पीटीएस बिल्डर एंड कंस्ट्रक्शन की फर्म द्वारा किया गया है। और ये सब कस्टमर से बातचीत करके और उनकी सलाह से किया गया है, और उनके हिसाब से भी काफ़ी कुछ काम किया गया है। जब आप मकान का डिज़ाइन और इसमें पीओपी, फॉल सीलिंग या जो भी काम है, एलिवेशन, और इसमें जो ख़ास काम है वो आप देखेंगे बाहर इसमें रेलिंग का काम है जो कि ब्रिक से डिज़ाइन किया गया है, ना कि स्टील, आयरन या किसी भी प्रकार की ग्लास वगैरह का यूज़ किया गया है। ब्रिक से रेलिंग को डिज़ाइन किया गया है। कंस्ट्रक्शन क्वालिटी देख सकते हैं, और जो दरवाजे वगैरह हैं वो सागवान वगैरह के हैं। आप मकान का वीडियो पर जब ध्यान देंगे तो आप सारी चीज़ों को देख सकेंगे। और इस मकान के हर कमरे में एक वॉल को जो है फुल्ली टाइल से कवर किया गया है, जो आप देख सकते हैं। और इसमें जो फुल साइज़ कार पार्किंग भी रखा गया है। कार पार्किंग में भी ग्रेनाइट का यूज़ किया गया है। सो इफ़ यू इंटरेस्टेड, कॉल मी 9559387028 आरसूस पीटीएस बिल्डर एंड कंस्ट्रक्शन। प्लीज़ सब्सक्राइब दिस चैनल।